Assalamu alaikum to all the viewers from all over the country. We are welcome to all the guys viewers at बकरा शो चैनल। आज हम जुम्मा खान बुकटी के फार्म पे मौजूद हैं, जो एक शौकीन तौर पर माना जाता है। आज हम कुछ उसके बकरियां आपको दिखाएंगे, क्योंकि पहले इसके फार्म के हमारे चैनल पे कोई भी बकरियां और मूवी नहीं भरा गया। हम आपको इसके बकरियों के शौक को दीदार करवाएंगे, क्योंकि ये एक मंगल खान बुकटी का शागिर्द है, जिसका शो हम आपको दिखा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जुम्मा खान बुकटी। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जुम्मा खान, आप बताएं कि आपको ये शौक़ किसने करवाया और आपने ये शौक़ किस तरह से हुआ आपको ये शौक़? जनाब, ये बातें जो हैं मंगल खान बुकटी ने आपको सारे बता चुके हैं। ये शौक़ बस यही है, अगर जब शौक़ भड़क उठता है तो इसमें कोई गुंजाइश या पूछने का बात नहीं रहता। ये दरअसल हमारे इलाके में सबसे पहले मंगल खान बुकटी का शौक़ है। यहाँ ज़िला सांगड़ में, पहले सांगड़ में था, फिर कुछ ज़रूरियात की वजह से खैरपुर गया था। ये बहुत से दोस्त वीडियो भी भर चुके हैं, और इसमें तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अलावा बैरून मुल्क भी देख चुके होंगे मंगल खान बुकटी, किंग ऑफ पाकिस्तान। जी हाँ, बिल्कुल आपकी बात सही है। जी हाँ, क्योंकि मंगल ने अपने जो बकरियों का ब्रीडर है उसका नाम भी किंग रखा, और मंगल खुद भी शौकीनों का किंग है। हम मानते हैं इस बात के, क्योंकि मंगल खान बुकटी अभी भी जुम्मा खान बुकटी के फार्म पे मौजूद है। आप उसका दीदार कर सकते हैं, पहले भी आपको दिखाया था, अब भी आपके सामने मौजूद है। मंगल खान बुकटी, आप ये बताएं आपने जुम्मा खान बुकटी को किस हिसाब से शौक़ करवाया, क्योंकि ये शौक़ एक महंगा शौक़ है। जुम्मा खान बुकटी असल तो हमारा कज़न भी है, कज़न के हिसाब से मेरा दोस्त भी है। फिर जुम्मा की पड़ोस में अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं ज़मीन भी लिया माशाल्लाह। फिर मैं बोलते हूँ तो मेरा भी शौक़ है, तो जुम्मा भाई आप भी शौक़ करो। अच्छा, मीन्स जुम्मा भाई को मैंने बोला शौक़ आपको ज़रूर करना है। अभी तो माशाल्लाह जुम्मा भाई ने भी शौक़ किया। मेरे हिसाब में तो माशाल्लाह शौक़ भी लाजवाब है। लेकिन ये बच्चा अभी हमसे लिया, ये किंग बकरे का बच्चा है। अच्छा जी आओ, ये जुम्मा भाई। इसके कान कितने इंच हैं? कान मेरे हिसाब में 21 है अभी। ये दो कान 21 हैं। जी हाँ। जुम्मा खान, आपने ये बकरा कितने में लिया था मंगल खान बुकटी से? सर मैंने एक पट्ट लिया था 6 लाख का। अच्छा, वो मंगल खान बुकटी को दिया, शौक़ हुआ। मंगल खान ने बोला कि पट्ट मुझे दे दो। हमने बोला कि आपको पट्ट का शौक़ है, मुझे 6 लाख देना। सौदा किया मैंने। अच्छा, आपने कुछ रकम दिया कि कुछ रकम नहीं दी, बस ऐसे ही? ना दिया ना लिया। अच्छा, बहुत खूब। इट मीन्स जो ये बकरा है 6 लाख का भाई ने ख़रीदा है जुम्मा खान बुकटी ने। इसकी लंबाई भी आप देख सकते हैं, और इसके हाइट भी। इसकी एज कितना है? मकसद 2 माह की। अच्छा, इसकी एज 2 माह की है। सही, मीन्स इसकी एज भी 2 माह की। और कान मंगल खान बुकटी बता रहा था पहले कि 21 इंचज़ हैं। अभी 2 माह के अंदर ही इसके 21 इंचज़ जो कान हो गए हैं। मीन्स ये जब बड़ा होगा इसके कान अप्रोक्सीमेटली 30 पे लग जाएंगे, 30 पे लग जाएंगे। अंदाज़ा तो यही है। माँ ये इसका बेहतरीन, इसका नाम क्या है? क्योंकि आप शौकीन लोग जो हैं बकरियों को कुछ नाम रखते हो। बकरी का नाम है अरबेली और बच्चे का नाम है गोल्डन। अच्छा, बच्चे का नाम गोल्डन है और माँ की नाम अरबेली। अरबेली। बहुत खूब, क्योंकि ये जो शौकीन का एक आदत है, आप देख सकते हैं। क्योंकि वो जो मंगल खान बुकटी के पास ब्रीडर मौजूद था, उसका नाम भी उसने किंग रखा था, और उससे पहले जो बताया था मंगल खान बुकटी ने, उसका नाम शहजादा था, क्योंकि बाप था वो किंग का बाप था। और हम कुछ और जुम्मा खान बुकटी ने पूछे, जुम्मा खान आपको कितना टाइम हो गया ये शौक़ करते? असल तो शौक़ तकरीबन 15-16 साल से हुआ। अच्छा, फिर किसी मसरूफियात या ज़रूरत की वजह से हमारे से नहीं हो सका। जब मंगल खान यहीं आया तो फिर दोबारा शौक़ हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह अभी ये 4था साल चल रहा है। आप हमें कुछ जो आपके अच्छे बकरियां हैं उसके दीदार कराओ, और उनका नाम भी बताते जाइए। इट विल बी योर थैंक्स। हमारे लिए सारे अच्छे हैं, मगर क्योंकि खूबी तो ज़रूर होगी किसी किसी में। जी हाँ। नाम जो है मेरा लड़का रखता है, मोहम्मद अयूब। वो इस टाइम इधर मौजूद नहीं है। अच्छा, जी हाँ, थोड़ा काम से गया हुआ है। और हमें इन्हों का कानों की लंबाई और एक एक करके दीदार करवाते जाइए। ये तकरीबन 2 दांत अभी हुआ। अच्छा, 14 माह में 2 दांत हो जाते हैं।
सही। और 22 इंच इसके कान हो गए। अच्छा 22.5 इतना तकरीबन। जी मंगल खान बुगटी, आप इस पट का दीदार करवाएं। मैं बोलता हूँ माशाल्लाह पट बहुत लाजवाब है। ये पट मेरे ख्याल में 10-12 दिन के पहले ब्याई है। अच्छा। एक नर और एक मादा दिया जी। और पैदाशी में 15 इंच वो बच्चे का कान था। वो 15 इंच। जी हाँ, नवीद बुक्ति ने लिया 7 लाख रुपए की इस बकरी का बच्चा। इस बकरी का बच्चा नवीद बुगटी ने 7 लाख रुपए का लिया था। 7 लाख रुपए का लिया। अभी वो चेला जो नवीद के पास मौजूद। अच्छा, वो चेला नवीद के पास मौजूद है। इंशाल्लाह हम आप जो व्यूअर्स हैं उस चेले का दीदार करवाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। मगर मंगल खान, आप बताएं कि जो इतने रकम देते हो आप लोगों में इतनी एबिलिटी कहाँ से आती है कि 7 लाख 8 लाख एक पैदा होने के टाइम ही? ये भाई रकम भी ये खुद देते हैं। अच्छा। कोई बच्चा 10 लाख में बिक गया, कोई 15 लाख का बिक गया, फिर 7 लाख कोई बड़ी बात नहीं है, 7 लाख दे सकते हैं। 7 लाख? मैं उस वजह से पूछ रहा हूँ कि क्यों आप इतने बहुत बड़े पैसे दे रहे हो इन्हीं की वजह से? ये इस वजह से दे रहा हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह इस माल के ऊपर माशाल्लाह सब लोगों का शौक है, सब रेट देते हैं इस हिसाब से, फिर लेना भी आसान है माशाल्लाह। अच्छा जुमा खान बुगटी, आप ये जो बकरी लेके आ रहे हैं इसका नाम क्या है? इसका नाम मुझे भूल गया, मैंने आपको बताया था वो लड़के नाम। चलो ठीक है। जी हाँ। इसके कान कितने इंच हैं? 24 24। माशाल्लाह। ये गबन है, अभी किंग बकरे से गबन है। अच्छा, ये भी किंग बकरे से गबन है। 5वां महीना इसको चल रहा है। आपने ये लिया है आपके बकरी का? ये मैंने लिया किससे? मंगल खान बुगटी से। जो भी ज्यादातर जो है मंगल खान बुगटी से लिए, कुछ शौकत फकीर खुश्क। अच्छा, शौकत फकीर। जी हाँ, एक शौकीन है बड़ा, इस टाइम वो हैदराबाद में है, उसका जो शौक है कुछ उससे लिए हुए। अच्छा, मीन्स के आपको जो बकरियां दी हैं वो जुमा खान बुगटी और शौकत ने आपको ये बकरियां की बेच कर दी हैं। थैंक यू जुमा खान बुगटी। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह खुश रखे। बड़ी मेहरबानी। सब दोस्तों को सलाम। जो